हेलो फ्रेंड्स, मैं गोपाल वाधवा, एक केमिस्ट आपके लिए लाया हूँ आज खांसी की दवा। जिस बहन भाइयों को खांसी की प्रॉब्लम्स है, खांसी ठीक नहीं हो रही, गले में खराश रहती है, उसके लिए मैं एक सिरप और एक गोली लेके आया हूँ। एक सिरप आता है जो जूफेक्स फोर्ट के नाम से, वो 2-2 चम्मच दिन में 3 बार ले सकते हैं। और गोली जो है 2-2 गोली दिन में 3 बार चूसनी है वो। और यदि जिन बहन भाइयों को बलगम की प्रॉब्लम है, बलगम आता है, उनको 2 चम्मच आधा थोड़ा सा पानी लेके इसमें 4 ढक्कन पानी और 2 चम्मच दवाई उसमें गुनगुने पानी में डाल के दिन में 2 से 3 बार लें। और एक जो योगी कंठिका टैबलेट्स आती है, योगी कंठिका जो टैबलेट्स है, वो दिन में 2 से 3 बार 2-2 गोली चूसनी है। इससे गले में खराश, खांसी, बलगम सब कुछ ठीक हो जाएगा। उसके बाद भी यदि प्रॉब्लम्स आती है तो दिन में 2 से 3 बार गुनगुना पानी ले सकते हैं। यदि आपको बलगम की प्रॉब्लम रहती है, खांसी होती है, तो इसमें दूध, दही, चावल, ठंडा पानी बिल्कुल नहीं लेना है, क्योंकि दूध लेते रहेंगे तो बलगम बनेगा, खांसी ठीक नहीं होगी, गले में खराश रहेगी। उसके बाद यदि प्रॉब्लम कोई, इसके बाद दवाई लेंगे तो इससे कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। इससे यदि मेरा चैनल आपको अच्छा लगा हो, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट कर सकते करें। थैंक यू सर, मेहरबानी।